साड़ी के भी ये दुकान, ये बड़ा बाजार वाला ब्रांच है। दी शॉप्स इन बड़ा बाजार बहुत फेमस है। बड़ा बाजार अपनी टेक्सटाइल साड़ी के लिए यहाँ पे चारों तरफ साड़ी, बेड कवर्स, कर्टन, बहुत कुछ मार्केट। ओके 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 की दुकान का शोरूम, बहुत सारे शोरूम्स है। ये एकदम सामने यू कैन सी ये लोग पूरा भर भर के कपड़े, आई गेस इनमें कपड़े ही है, पूरे होलसेल में यहाँ पे सेल होती है सारे शॉप्स में, तो पूरा भर भर के लेके जा रहे हैं लोग। फिर से आ रहे हैं हम लोग, आई नीड टू मूव साइड। अगर आपको कुछ भी बहुत ज़्यादा अमाउंट में ख़रीदना है, यू कैन डेफिनेटली कम हियर। ये जूट की शॉप्स है, चाहे डोरमैट्स हो या फिर और बैग्स हो जूट की, सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा। एनी टाइम यहाँ पे भीड़ रहती है, एनी टाइम। यहाँ पे काजू एंड ऑल दोज थिंग्स कितनी ह्यूज क्वांटिटी में बिक रही है। सामने स्पाइस की दुकान है, वैरायटी ऑफ स्पाइसेस मिलती है यहाँ पे, चिप्स, ड्राई फ्रूट्स, सब कुछ है। मुझे हमें लगता है सामने वो उसका स्टिक है। टोटली अ डिफरेंट एक्सपीरियंस, मतलब चारों तरफ से अजीब सी स्मेल आ रही है कि मतलब इतना कुछ है, इतना कुछ फील करना तो है, एंड आई डोंट नो, आई एम हैविंग अ डिफरेंट एक्सपीरियंस। इसी प्लेस में जो सेठ और वैशाख, जो कि ब्रिटिश पीरियड से पहले उन लोग का राज चलता था, जनार्दन सेठ, ही बिकेम अ मिलियनियर वाइल ट्रेडिंग विद द ब्रिटिश पीपल। ये सब 1700 सेंचुरी की बात है। गोपाल विश्वई, ओके, दिस इज वन मोर फेमस साड़ी स्टॉल ऑफ कोलकाता। ट्रक्स आर बीइंग अनलोडेड सामान, ये तो होलसेल मार्केट है तो ऐसे ही ट्रक्स में सामान आती है। कितनी सारी ट्रक्स अनलोड हो रही है, शाम को सारे सामान अनलोड हो रहे हैं ट्रक्स में से। रविंद्र सेतु, आई एम ओनली फेमस रविंद्र सेतु, दी फेमस हावड़ा ब्रिज। मैं बराबाजार से चलते चलते हावड़ा ब्रिज पे आ गई, और साइड में यू कैन सी कि कितने सारे सामान दिख रहे थे। पेडेस्ट्रियंस रोज इसके ऊपर से आना जाना करते हैं, तो
बहुत ज्यादा बिजी ब्रिज है ये, बहुत मस्त हवा चल रही है, पूरा हुगली रिवर गंगा का जो हवा है बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है। मैं अभी गुजर यहीं पे रुकने वाली हूँ और ये मस्त मौसम का लुत्फ लेने वाली हूँ। बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे खड़े होके, शाम को दिन भर बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, अभी यहाँ से मस्त हवा चल रही है, तो आई एम गोइंग टू स्टैंड ओवर हियर एंड एंजॉय द कूल ब्रीज।